ओम जी इस वीडियो में ब्रोंकियल अस्थमा अर्थात सांस नलिकाओं में अवरोध, सांस लेने में तकलीफ, कठिनाई, सीने में जकड़न, खांसी, घरघराहट, श्वास दमा होने पर हम कैसे आयुर्वेदिक दवाई के माध्यम से दूर करेंगे, इन संबंध में बोल रहा हूँ। योग ऋषि परम पूज्य स्वामी जी महाराज आयुर्वेद श्रमणी परम पूज्य आचार्य श्री के निरंतर रिसर्च, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल के बाद लाखों रोगियों पर अनुभूत एविडेंस बेस्ड नवीन आयुर्वेदिक दवाई के बारे में बोल रहा हूँ। दिव्यो सांसारिकवात 200 ग्राम, दिव्यो मुलटिकवात 100 ग्राम लें, दोनों को मिलाकर रख दें। 2 से 3 चम्मच अर्थात 10 से 15 ग्राम की मात्रा 400 मिली पानी में उबालें। 100 ml रहने पर छानकर सुबह खाली पेट सायंकाल भोजन के 1 घंटा पूर्व ले लें। इसी तरह दिव्यो स्वासारी गोल्ड कैप्सूल 1 या 2 कैप्सूल को 2 बार प्रातः सायंकाल भोजन के पहले गुनगुने जल से ले लें या तोड़ के चूसें। इसी तरह व्याधि बल कम होने पर दिव्यो सांसारी बोटी भी दी जा सकती है। इसी तरह दिव्यो लक्ष्मी विलास रस 40 ग्राम, दिव्य संजीवनी बोटी 40 ग्राम, पतंजलि करक्यूमिन गोल्ड 60 बोटी ले लें। प्रतिदिन प्रातः, दोपहर, सायंकाल भोजन के पश्चात गुनगुने जल के साथ तीनों दवाइयों से 1-1 बटिकाएँ 3 बार तोड़ के ले लें या चूसे। खांसी होने पर पतंजलि दिव्य पेय 2 चम्मच 1 लीटर पानी में दूध की तरह हल्का गर्म करें। ठंड आने पर उसी पानी को भी पीते रहें। पानी ज़्यादा पिएं, जली जीवन है। और विशेष लाभ के लिए बोर्ड में कुछ चीज़ें दिया गया है, उनको भी आप कर सकते हैं। अजस्र सूर्योदय दीप्तिमन्तं दिव्य प्रभामूर्तिमहं